नो पॉइंट्स फॉर गेटिंग टू अनाउंस कि हम लोग एक फूड यात्रा पे जा रहे हैं, रोड ट्रिप के आसपास ही है. ऑफ कोर्स वी आर लीविंग फ्रॉम बॉम्बे एंड वी आर गोइंग ऑल द वे टू चंडीगढ़ ऑन अ फूड यात्रा, जहाँ पे हम लोग किसी भी दिन जहाँ पर भी हैं, बेस्ड ऑन योर सजेशंस जो स्पेशल चीजें हैं खाने के लिए, दैट वी विल बी ट्राइंग. सो वी आर गोइंग ऑल ओवर इंडिया एंड मोर देन प्रमोशंस फॉर परिणीति एंड मी. आई थिंक इट्स अ चाइल्डहुड ड्रीम दैट वी आर गेटिंग टू लिव फॉर फ्री इन द नेम ऑफ प्रमोशंस. वी आर बोथ रियली बिग फूडीज एंड देयर इज नथिंग बेटर आई कुड आस्क फॉर देन जस्ट बीइंग पेड टू गो एंड ईट एवरीवेयर इन आवर कंट्री. सो दैट्स वी आर वेरी एक्साइटेड अबाउट इट. Yeah, we are excited, but the marketing team is not telling us. A few cities, of course, we know that we are going to Ahmedabad, we are going to Surat, we are going to Delhi, we are ending in Chandigarh for sure, Baroda is there, Agra is there. So there are many, many cities that we are visiting by road. So hum log gaadi khatam karne ke liye. Correct. But jab tak nahi hota, we will keep going. And we on Twitter, social media, through you guys, we are going to ask people to tell us where we should go. So, supposing हम बॉम्बे से शुरू कर रहे हैं, तो we will ask you guys to tell us where we should go and eat the best vada pav, the best ice cream, the best lassi, the best whatever, and based on you guys, we will go. Yeah, and we're also going to be tracked throughout this whole trip. So, anytime you guys want to, anyone wants to know where we are, exactly, you guys can track us, which is very interesting and scary at which the same time. Which is very scary because it's not like we can say हम लोग दिल्ली में और हम कहीं और होंगे. So we are going to be tracked on daawat-e-ishq.com. So anytime you can just go online and say आज आदित्य और परिणीति कहाँ and we can. Also we are not really announcing where we are coming, so we'll just show up. And yeah, start eating. So if you see us around, don't be surprised. Yeah, but actually the key to the whole thing is getting people to help us plan the trip, because we don't know these places as well as obviously the people that are from there. So maybe later also we're going to be asking some of you guys, if you're from any of the places that we're going to suggest something for us. We're starting off at a Cafe Madras. Yeah, right? That we know the start and end point, that's for sure. But the rest, you'll have to contact YRF marketing team. You all know them. They are not telling us anything. They're just saying keep quiet, pack your bags and go. So Cafe Madras is the first one. We've heard a lot about it and we obviously want to start early in the morning. So we said best breakfast place in Bombay kaha hai. So we are starting in Matunga. So you all are invited. Please come eat with us. We are only eating for the next few days. This is going to be a crazy tough trip. Job. This film has been very tough for us many ways. As you can see. Okay. So that's pretty much what we're doing, right? Anything else you forgot to mention? Any questions, please, you can ask us anytime. Not that we have answered. Hello. Have you forgotten anything? Yeah, मेरा सवाल आप दोनों से है. जी. जाकिर सिसोदिया from मकराना मैगजीन. एक दिन हम आपको जरूर ढूंढेंगे. हाँ. हाँ, correct sir. Yes. लोग शादी की दावत देते हैं, मुखलावे की दावत देती है. आपने तो इसकी दावत दे डाली. तो इसमें क्या बुड्ढे भी शरीक होंगे क्या? फिर डिटेल में बताइए जरा. सॉरी, क्या मतलब इस दावत इश्क में बुड्ढे के लिए भी इनविटेशन है या केवल? जरा डिटेल में बताइए. सिर्फ यंगस्टर? नहीं, हमने फैमिली फिल्म बनाई और मैं बहुत टाइम के बाद ये कॉन्फिडेंटली कह सकती हूँ कि मेरी पिक्चर के लिए पूरी फैमिली आ सकती है. सो वेरी प्राउडली आई एम सेइंग हाँ, सबको लेके आओ. सो नहीं नहीं सर, मैंने बहुत ही सरल तथा स्वच्छ पिक्चर में काम. नहीं नहीं सर, आप प्लीज सबको लेकर आइए. बूढ़े, यंग, छोटे छोटे बच्चे भी आ सकते हैं. एवरीबडी कैन कम एंड वॉच दिस फिल्म. इट्स अ वेरी हैप्पी स्वीट फिल्म. मैम, फिल्म के ट्रेलर बहुत अच्छे हैं. लुक्स लाइक अपना मजा है. व्हाट वाज इट नॉट मैम? बट बहुत मजा आया यार. ऑफ कोर्स शूटिंग करने से पहले ही हमें पता था कि यू नो बहुत सारा खाना होने वाला है सेट पे सीन्स में, क्योंकि लिखा हुआ था स्क्रिप्ट में कि इस सीन में बिरयानी है, इस सीन में शाही टुकड़ा है. बट वो शूट करना एक्चुअली बहुत मुश्किल होता है, यू नो, बिकॉज यू आर ईटिंग फ्रॉम 7 o'clock इन द मॉर्निंग टिल नाइट एंड आप रात तक बस खाते ही जा रहे हैं. बट फिर भी आदित्य था, अनुपम सर थे, विद हुम आई गॉट अलॉन्ग रियली वेल. तो बहुत मजा आया हम तीनों को शूट करने. आई होप वो आपको पिक्चर में भी दिखे. मैम, वन मोर थिंग, अभी आपकी कजन रेखा चोपड़ा, उनकी मैरी कॉम लगी, तो आपने वो मूवी देखी है? अगर देखी तो आपको कैसी लगी? व्हाट यू वांट टू से अबाउट? आदित्य इसलिए हंस रहा है क्योंकि मैंने ये पिक्चर नहीं देखी अभी तक. आई एम सो सॉरी, लेकिन मुझे बिल्कुल टाइम नहीं हुआ जाने के लिए, क्योंकि ये भी मार्केटिंग की गलती है.
आंसर देयर क्वेश्चंस. दे हैव नॉट लेफ्ट अस ऑन टाइम. हम लोग बहुत लेट फ्री होते हैं रोज, तो वी हैवंट हैड द टाइम टू एक्चुअली गो एंड वॉच द फिल्म, बट आई विल सून. आई विल रियली सून. आदित्य, बॉलीवुड में एस्टैब्लिश होने के लिए आपको कितना स्ट्रगल करना पड़ा? तो बहुत सीरियस मैटर है. स्ट्रगल तो करना पड़ा, नथिंग कम्स इजी. मैं वीजे था फॉर 4.5 इयर्स एंड एट दैट टाइम आई हैड नो आइडिया दैट आई वांटेड टू बी एन एक्टर. माय फर्स्ट थ्री फिल्म्स आई प्लेड सपोर्टिंग रोल्स, बट वो एक्सपीरियंसेस बहुत ही अमेजिंग एक्सपीरियंसेस थे, लर्निंग एक्सपीरियंस थे मेरे लिए. एक्चुअली गुजारिश के शूट के बाद मुझे पता चला एक्चुअली कि मुझे एक्टिंग करना है, तो आई नेवर केम इनटू द इंडस्ट्री फीलिंग लाइक आई वांटेड टू बिकम एन एक्टर फॉर श्योर. इट टुक इट्स ओन टाइम बट इट्स वर्थ द वेट, सो आई एम हैप्पी. या हाय परिणीति, दिस सॉन्ग परिणीति है जी. हाय, आई एम तान्या फ्रॉम पुलिस सनील. परिणीति, हमने एक इंटरव्यू पढ़ा जिसमें आपके किसी फ्रेंड ने बोला था कि अगर किसी लखनवी फूड के बारे में जानना है, डिटेल चाहिए, तो परिणीति से लो. बिरयानी को छोड़ के कौन सा लखनवी फूड ऐसा है जिसके बारे में आप अपनी ऑडियंस को बताना चाहेंगे? एक्चुअली मुझे लखनऊ की बिरयानी इतनी पसंद नहीं है जितनी मुझे हैदराबाद की बिरयानी पसंद है. सो ये इन्फॉर्मेशन सिर्फ हाफ करेक्ट है. एंड द रीज़न ही मस्ट हैव सेड दैट इज़ क्योंकि इशकज़ादे के टाइम पे मैं 3 महीने लखनऊ में रही थी एंड नाउ फॉर 1 मंथ, तो काफ़ी अपनी ज़िंदगी मैंने आई थिंक लखनऊ में अब गुजार ली है. बट आई लव टुंडे के कबाब विच आई इंट्रोड्यूस्ड आदित्य टू एंड वी वर देन हैविंग इट एवरी सिंगल डे. टुंडे कबाब बिकेम अ केटरर्स. सो एनी टाइम, इनफैक्ट इतना हो गया था कि हम उनको फोन करते थे और बोलते थे हम 20 मिनट में होटल पहुंचे तो आप भेज दीजिए. तो हमारा टाइमिंग और टुंडे कबाब का टाइमिंग एक हो गया था. इट वॉज दैट बैड. बट यार टुंडे के कबाब आई वुड से वॉज माय अदर फेवरेट. एनी ऑफ यू गाइस आर कमिंग विद अस सिस्टर? एनी ऑफ यू कमिंग? ओह दिस इज अ गुड क्वेश्चन. हु वांट्स टू कम पुट देयर हैंड अप? अच्छा, वन पर्सन इज कमिंग. ओह दैट्स कम टू हियर गाइस. 3, 4, 7, 8. वो हम डिस्कवर करेंगे आई थिंक ऑन द वे कि क्या पसंद है क्या नहीं. तो शहरों के बारे में आपने कुछ तो सुना होगा कि यहाँ के डिशेस फेवरेट है ये, जैसे अहमदाबाद का ढोकला हो गया या जयपुर का आई थिंक लाल मास. या देयर फ्यू प्लेसेस एंड फ्यू थिंग्स दैट यू नो. ऑफ कोर्स सम ऑफ द सिटीज, ऑफ कोर्स ओनली 3 सिटीज, बट वी डोंट नो एग्जैक्टली वेयर वी आर गोइंग. वी नो ओनली अ फ्यू सिटीज. वी नो ओनली अ फ्यू सिटीज, करेक्ट. सो लाइक आई सेड, वी आर स्टार्टिंग फ्रॉम बॉम्बे. हम लोग अहमदाबाद जाने वाले हैं, बड़ौदा, आगरा, जयपुर, दिल्ली, फतेहपुर सीकरी, दिल्ली, चंडीगढ़. सो देयर आर लॉट्स ऑफ सिटीज. आई होप आई रिमेंबर. आई थिंक देयर आर मोर ना, देयर आर मेनी मोर. बट ऑफ कोर्स दीज सिटीज हैव आल्सो, हमने शॉर्टलिस्ट इसलिए की है क्योंकि कुछ ना कुछ फेमस है.
सो फॉर एग्जाम्पल अगर हम दिल्ली गए तो दिल्ली में आपको पता है आपको पराठे और बटर चिकन और दाल मखनी मिलने वाली है. अगर हम चंडीगढ़ जाएंगे तो सेम चंडीगढ़ तो मैं इतनी अच्छी तरह जानती हूँ तो मैं सबको लेके जाने वाली हूँ. बॉम्बे से हम लोग शुरू करने वाले हैं राइट फ्रॉम वड़ा पाव टू कैफे मद्रास. अहमदाबाद आई लव गुजराती फूड. सो हर सिटी में कुछ ना कुछ है जो लाइक मेरे मुंह में एट द मोमेंट पानी आ रहा है एक्चुअली जब मैं बात कर रही हूँ. So we are very excited. As you can see, we are really excited. We can't wait to leave. Parinithi, hi here. You have already apne weight ko lekar bahut criticism face kar chuke ho. Yeah. Yes, yes. Hello. Hi. Face kar chuke. Aise mein aapko lagta hai it's a good idea to attend this trip as an actress? As you can see, ke logon ne hans diya hai aapke sawal pe hi. तो मुझे आंसर देने का जरूरत नहीं है. आई थिंक इट्स रिडिक्युलस. आई एम सॉरी बट दिस क्वेश्चन इज रिडिक्युलस फॉर मी बिकॉज आई हैव डन अ फिल्म कॉल्ड दावते इश्क एंड फॉर मी आई थिंक इट्स रिडिक्युलस टू से दैट अ फूड ट्रिप वोंट बी करेक्ट फॉर दिस फिल्म. आई एम सॉरी बट दैट क्वेश्चन आई डिडंट लाइक मच. हैविंग सेड दैट अगर कोई अगर मैं खाना खा रही हूँ दैट डजंट मीन आई एम नॉट गोइंग टू द जिम आफ्टर दैट or doing something about that. So I think it's very disrespectful of you to ask this question. I think it's the best marketing plan we have for this film and I'm definitely going on that trip. But I mean